अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ कास और आपको वेलकम करते हैं बजीज़ इन्फो प्लेनेट पे। तो इन दिनों बहुत ज़्यादा जो है गर्म हवाएं चल रही हैं और लोगों के बर्ड्स जो है ना एक्सपायर हो रहे हैं। बहुत सारे दोस्तों का नुकसान हुए हैं। तो आपने बर्ड्स रखे हुए हैं तो उनकी केयर करना आपकी ज़िम्मेदारी है। तो इसलिए मैंने सोचा कि आप दोस्तों के साथ मैं अपना शेयर कर देता हूँ कि मैं किस तरह टेम्परेचर कंट्रोल किया हुआ है। तो आप दोस्त भी ये चीज़ें इस्तेमाल करें और ये केयर करना बर्ड्स की जो है आपकी ज़िम्मेदारी है। तो सबसे पहले आपने एयर कूलर इंस्टॉल करना है। देख लें कि ये मैंने डीसी एयर कूलर जो है वो इंस्टॉल किया हुआ है। तो ये 12 वोल्ट का डीसी एयर कूलर है और ऊपर जो है एग्जॉस्ट लगा हुआ है और ये दोनों ऑटोमेटिक ऑन ऑफ होते हैं। ये देख लें आप 1209 ये मॉड्यूल है, आपको इजीली मिल जाता है, 300 रुपये का है, आप लगा लें। ये दो मेरे लगे हुए हैं, ठीक है, एक एयर कूलर का है और एक एग्जॉस्ट का है। तो एग्जॉस्ट से जो ही टेम्परेचर बढ़ता है तो जो है एग्जॉस्ट भी चल जाता है और साथ ही एयर कूलर भी ऑन हो जाता है और आपको ऑन ऑफ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। सिर्फ आपने उसमें पानी का टंकी कनेक्शन कर दें टंकी से, ताकि पानी कम ना हो कूलर में। तो ज़्यादातर मैंने बर्ड्स जो है शिफ्ट कर दिए हैं, बस जिसके चिक्स हैं तो उनको मैंने अभी तक शिफ्ट नहीं किया। बस यूँ ही उनके जो है चिक्स बाहर आ रहे हैं बॉक्सेस से, तो मैं बॉक्सेस उतार रहा हूँ और जो है पेयर को फ्री होते ही फ्लाइंग में शिफ्ट करूँगा। तो आपके पास टेम्परेचर अगर आप कंट्रोल नहीं कर सकते तो आप जो है कोशिश करें कि बर्ड्स को फ्लाइंग में छोड़ें और उन्हें जो है बेहतरीन इलेक्ट्रोलाइट्स जो है प्रोवाइड करें। अभी आप देख लें टेम्परेचर आउटसाइड का जो टेम्परेचर है वो 42 है और इनडोर जो टेम्परेचर है वो 30 है। ये एग्जॉस्ट है क्रॉस के लिए और ये सामने भी वेंटिलेशन के लिए जो है पूरा मेरा जाली का है फ्रंट जितना भी है। और ये कुछ लव बर्ड हैं फ्लाइंग में मैंने शिफ्ट कर दिए हैं, फ्लाइंग में हैं। और ये बाकी जो ओगो वगैरह हैं ये भी मैंने फ्लाइंग में शिफ्ट कर दिए हैं। तमाम बर्ड्स जो है मैं शिफ्ट कर रहा हूँ, यूँ ही फ्री हो रहे हैं। तो आप भी अपने बर्ड्स को शिफ्ट करें और पानी की जो रूटीन है बिल्कुल फ्रेश पानी दें और दिन में 2 बार ज़रूर चेंज करें। और अपने बर्ड्स को आपने जो सब्ज़ियाँ देनी है ताज़ा फ्रेश सब्ज़ियाँ दें और गंदम भिगो के दें। वो भी इंशाल्लाह मैं जो यूज़ कर रहा हूँ वो भी मैं वीडियो नेक्स्ट जो है इंशाल्लाह अपलोड कर दूँगा। और ये देख लें आप बारीक जाली लगी हुई है। जो दोस्त कहते हैं कि मच्छर हैं और जो गांव में विलेज में जिन्होंने बर्ड्स रखे हुए हैं जो स्नैक वगैरह आता है उनके लिए ये जाली बेस्ट है। तो इस तरह आप प्रॉपर जो है शेड को कवर रखें, ओपन एरिया में बर्ड्स बिल्कुल ना रखें क्योंकि गर्मी सर्दी तो बर्ड्स की केयर करना आपकी ज़िम्मेदारी है। इस तरह बारीक जाली लगाएं, एक तो आपको मच्छर का भी इशू नहीं आएगा और दूसरा स्नैक वगैरह का जो आता है वो भी नहीं आएगा। तो एयर कूलर जो है वो बिल्कुल मस्ट है। आपने इतने पैसे लगाए होते हैं, अगर आप बिजनेस कर रहे हैं तो भी, अगर आप शौक हैं तो भी, अगर आप एयर कूलर नहीं लगा सकते, आप बर्ड्स की केयर नहीं कर सकते, तो मैं आपको यही मशवरा दूंगा कि आप तो बर्ड्स का शौक आप ख़त्म कर दें। तो एक तो एयर कूलर जो है बहुत इतना महंगा तो है नहीं, 4,000 से लेके 5,000 रुपये तक आपको एयर कूलर मिल जाता है। और एक आप सोलर की प्लेट ले लें तो वो भी 5-6 हज़ार, तकरीबन आपका 10 से 12,000 रुपये का खर्चा होगा और आपको दिन में प्रॉब्लम नहीं होगी। और शाम में आप कोई भी जो है 12 वोल्ट का चार्जर ले लें और उसी एयर कूलर को उससे चलाएं, ठीक। और जितनी आप सफाई रखेंगे, शेड जितना आप साफ रखेंगे, एक तो आपके बर्ड्स बीमार नहीं होंगे और कोई भी वायरस आपके बर्ड्स पे हमला नहीं करेगा। क्योंकि जब भी आपका केज गंदा होगा, ट्रेज वगैरह साफ़ नहीं होंगी, नीचे फर्श वगैरह साफ़ नहीं होंगे, तो उस वजह से बर्ड्स बीमार भी होंगे और बहुत ज़्यादा जो है बैक्टीरिया भी फैलेगा, ठीक है। दुआओं में याद रखिएगा। अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।